एक जंगल में एक मिलनसार कछुआ रहता था। उसे एक चुलबुली नीली चिड़िया पसंद थी। एक दिन चिड़िया ने अनजाने में कछुए को चोट पहुंचाई। कछुआ थोड़ा नाराज हुआ, लेकिन फिर सोचा। उसने याद किया चिड़िया कितनी अच्छी दोस्त थी। कछुए ने चिड़िया को माफ कर दिया। चिड़िया बहुत खुश हुई और वे फिर दोस्त बन गए। एक साथ खेलते, गाते और मुस्कुराते थे। माफ करना हमेशा सबसे अच्छी बात है।